हेलो दोस्तों। तो आज हम डॉम्स की तरफ से एक आने वाली पेंसिल, इसका नाम है अल्ट्रा क्लिक मैकेनिकल पेंसिल, जो 0.7 mm पे आती है। ये आपको दिखा रहे हैं। ये पैक ऑफ 10 का आता है, जिसकी पर पेन की कीमत 10 रुपये रहने वाली है। आइए देखते हैं कैसा है ये देखिए, इसकी बॉडी आपको मल्टी कलर में मिलती है। ये देखिए मल्टी कलर बॉडी। एक पेन खोल के देखते हैं। ये देखिए, बहुत ही प्यारा पेन है। ये ग्रिप इसकी है, अच्छी ग्रिप के साथ आती है। ये देखिए, आपको आराम से अपनी शर्ट को सजा सकते हैं इसको। इसे क्लिक पॉइंट यहाँ दिया हुआ है। देखिए ऐसे निकल रहा है। चलिए, वैसे बने रहिए चैनल पे, आगे और अच्छी वीडियो आती रहेंगी। धन्यवाद।